छातियां नहीं जिसमें उमंग भरती हैं, छातियां जहां संगीनों से गिरती हैं, सोनित के बदले जहां अश्रु बहता है, वो देश कभी स्वाधीन नहीं रहता है, वह देश कभी स्वाधीन नहीं रहता है। नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज। शुरू करते हैं भाग 2 खंड 4 प्रतीक्षा परशुराम जी की। अच्छी कविता और कालजयी कविता में यही अंतर होता है कि वह काल चक्र के निर्णय के अनुसार होती है। कोई भी लेखक स्वयं कालजयी रचना नहीं लिख सकता, बल्कि यह निर्णय काल चक्र या ईश्वर के अधीन होता है कि कौन सी रचना कालजयी बनेगी या अथवा नहीं। इंडो चाइना युद्ध से व्यथित होकर रामधारी सिंह दिनकर ने आह्वान किया था परशुराम जी का, उसी का संबंध है इस पुस्तक से, इस रचना से। वह कहते हैं कि अब परशुराम जैसे वीरों की आवश्यकता है इस तरह को। इसीलिए उन्होंने परशुराम की प्रतीक्षा का लेखन किया और यह कविता, यह अनमोल कृति हम लोगों के बीच में आई। इस रचना का एक एक भाग वैसे ही धधक रहा है, वैसे ही धड़क रहा है और वैसे ही ज्वलंत है जैसे कि उस काल में था। यदि आपने अभी तक इस रचना का प्रथम भाग नहीं सुना तो आप अभी इस वीडियो को पॉज कीजिए और नीचे लिंक पर जाइए। वहां पर प्रथम भाग का लिंक दे रखा है, आप उसे सुनिए। उसके बाद फिर यहां आइए और इस पार्ट 2 को सुनिए। दिनकर को विश्वास है इस राष्ट्र की मिट्टी बहुत उपजाऊ है, जिसमें अनेक वीरों को जन्म दिया। इसमें हम अपने रक्त को बोएंगे तो विजय के फूल अवश्य खिलेंगे। कुछ पता नहीं हम कौन बीज बोते हैं, है कौन स्वप्न हम जिसे यहां ढोते हैं, पर हां बसता दानी है नहीं कृपण है, देता मनुष्य जब भी उसको जल कण है, यह दान वृथा वह कभी नहीं लेती है, बदले में कोई दूब हमें देती है, पर हमने तो सींचा है उसे लहू से, चढ़ती उमंग की कलियों की खुशबू से, क्या यह अपूर्व बलिदान पचा बह लेगी, उद्दाम राष्ट्र क्या हमें नहीं बह देगी, ना यह अकांड दुष्कांड नहीं होने का, यह जगा देश अब और नहीं सोने का, जब तक भीतर की सांस नहीं कड़ती है, श्री नहीं पुनः भारत मुख पर चढ़ती है, कैसे स्वदेश की रूह चैन पाएगी, किस नर नारी को भला नींद आएगी। कुछ सोच रहा है समय रहा में थमकर, है ठहर गया सहसा इतिहास सहम कर, सदियों में सिपका अचल ध्यान डोला है, तोपों के भीतर से भविष्य बोला है, चोटें पड़ती यदि रहीं सिला टूटेगी, भारत में कोई नई धार फूटेगी। हम खड़े ध्वंस में जब भी कुछ कुनते हैं, रथ के घरकर का नाद कहीं सुनते हैं, जिसकी आशा में खड़ा व्यग्र जन जन है, यह उसी वीर का स्यात वज्र चंदन है, अंबर में जो अप्रतिम क्रोध छाया है, पावक जो हिम को फोड़ निकल आया है, वह किसी भांति भी वृथा नहीं जाएगा, आएगा अपना महावीर आएगा। हां वही रूप प्रज्वलित विभसित नर का, अंशावतार सम्मिलित विष्णु शंकर का, हां वही दुरित से जो ना संधि करता है, जो संत धर्म के लिए खड़ग धरता है, हां वही फूटता जो समष्टि के मन से संचित करता है तेज व्यग्र जन जन से, हां वही न्याय वंचित की जो आशा है, निर्धनों दीन दलितों की अभिलाषा है, विद्युत बनकर जो चमक रहा चिंतन में, गुंजित जिसका निर्घोष लोक गर्जन में, जो पतन पुंज पर पावक बरसाता है, यह उसी वीर का रथ दौड़ा आता है। गाओ कवियों जय गान,
कल्पना तानो, आ रहा देवता जो उसको पहचानो। है एक हाथ में परशु, एक में कुश है, आ रहा नए भारत का भाग्य पुरुष है। अंगार हार अर्पो अर्चना करो रे, आंखों की ज्वालाएं मत देख डरो रे। यह असुर भाव का शत्रु पुण्य त्राता है, भयभीत मनुष्य के लिए अभय दाता है। यह वज्र के लिए सुमों का सुम है, यह और नहीं कोई केवल हम तुम हैं। यह नहीं जाति का ना तो गोत्र बंधन है, आ रहा मित्र भारत भर के जन जन का। गांधी गौतम का त्याग लिए आता है, शंकर का शुद्ध विराग लिए आता है। सच है आंखों में आग लिए आता है, पर यह स्वदेश का भाग लिए आता है। मत डरो संत यह मुकुट नहीं मांगेगा, धन के निमित्त यह धर्म नहीं त्यागेगा। तुम सोगे तब भी यह ऋषि जागेगा, ठन गया युद्ध तो बम बोले दागेगा। जब किसी जाति का अहम चोट खाता है, पावक प्रचंड होकर यह आता है। यह वही चोट खाए स्वदेश का बल है, आहत भुजंग है सुलगा हुआ अनल है। विक्रमी रूप नूतन अर्जुन जेता का, आ रहा स्वयं यह परशुराम त्रेता का। आ रहा स्वयं यह परशुराम त्रेता का। यह उत्तेजित साकार क्रुद्ध भारत है, यह और नहीं कोई विशुद्ध भारत है। पापों पर बनकर प्रलय बाण छूटेगा, यह क्लीब धर्म पर बाज सदृश टूटेगा। जो रुष्ट खड़ग से हैं उनसे रूठेगा, कृत्रिम विभाकारों का प्रकाश लूटेगा। वह गरुड़ देश का नाग पास काटेगा, अरिमुंडों से खाइयां खो पाटेगा। विद्युतित जीव से चाट भीति हर लेगा, वह तुम्हें आप अपने समान कर लेगा। रह जाएगा वह नहीं ज्ञान सिखलाकर, दूरस्थ गगन में इंद्रधनुष दिखलाकर। यह लक्ष्य बिंदु तक तुमको ले जाएगा, उंगली थाम मंजिल तक पहुंचाएगा। हर धड़कन पर वह सजल मेघ सिहरेगा, गत और अनागत बीच व्यग्र बहरेगा। बरसेगा बन जलधार त्रसित धानों पर, बन तंगी दार छूटेगा चट्टानों पर। जब वह आएगा द्विधा दंड बिनसेगा, आलिंगन में अवनी का व्योम कसेगा। विज्ञान धर्म के धड़ से भिन्न ना होगा, भवित्व भूत गौरव से छिन्न ना होगा। अब वह आएगा खल कुबुद्धि छोड़ेंगे, जब सांप आप ही फण अपने तोड़ेंगे। विश्वहा अब्र गांधी पर नहीं घिरेंगे, शांति के नीड़ में गोले नहीं गिरेंगे। सिखलाएगा वह ऋतु एक ही अनल है, जिंदगी नहीं बह जहां नहीं हलचल है। जिनमें दहकता नहीं ना तो गर्जन है, सुख की तरंग का जहां अंध बर्जन है। जो सत्य की राख में सने रुक्ष रूठे हैं, छोड़ो इनको बेसही नहीं झूठे हैं। वैराग्य छोड़ बाहों की विवाह संभालो, चट्टानों की छाती से दूध निकालो। है रुकी जहां भी धार सिलाएं तोड़ो, पीयूष चंद्रमाओं को पकड़ निचोड़ो। चढ़ तुंग सैल शिखरों पर सोम पियो रे, योगियों नहीं विजय के सदृश जियो रे। मत टिको मंदिर मधुमय शांत छाया में, भूलो मत उज्जवल धे मोह माया में। लोलुप्य लालसा जहां वहीं पर छह है, आनंद नहीं जीवन का लक्ष्य विजय है। जम्बुक रहस्य धूमिल मत ऋचा रचो रे, सर्पित प्रसून के मद से बचो बचो रे। जब कुपित काल धीरज त्याग जलता है, चिनगी बन फूलों का पराग जलता है। सौंदर्य बोध बन नई आग जलता है, ऊंचा उठकर कमार्त राग जलता है। अंबर पर अपनी विभा प्रबुद्ध करो रे, गरजे कुशान तब कंचन शुद्ध करो रे। भामा हृदयनी तरंग तंगिमाला है, वह नहीं काम की लता बीर बाला है। आधी हलाहल धार अर्धहाला है, जब भी उठती हुंकार युद्ध ज्वाला है। चंडिका कांत को मुंड माल देती है, रथ के चक्के में भुजा डाल देती है।
खोजता पुरुष सौंदर्य त्रिया प्रतिभा को, नारी चरित्र बल को, नर मात्र त्वचा को। श्री नहीं पाणी जिसके सिर पर धरती है, भावनी हृदय से उसे नहीं बरती है। पाओ रमणी का हृदय विजय अपनाकर, या बसो बहा के पन कसक वीर गति पाकर। जिसकी बाहें पलमय ललाट अरुण हैं, भामनी बही तरुणी नर बही तरुण है बही प्रेम जिसकी तरंग उच्छल है। बारुणी धार में मिश्र जहां गरल है, उद्दाम प्रीति बलिदान बीज बोती है। तलवार प्रेम से और तेज होती है, पी जिसे उमड़ता अनल भुजा भरती है। वह शक्ति सूर्य की किरणों में झरती है, मरु के प्रधा में छिपा हुआ जो रस है। तूफान अंधड़ों में जो अमृत कलश है, उस तपन तत्व से हृदय प्राण सींचो रे। खींचो भीतर आंधियां और खींचो रे। छोड़ो मत अपनी आन शीस कट जाए, मत झुको अने पर भले व्योम फट जाए। दो बार नहीं यमराज कंठ धरता, मरता है जो एक ही बार मरता है। तुम स्वयं मरण के मुख पर चरण धरो रे, जीना हो तो मरने से नहीं डरो रे। स्वतंत्र जाति की लगन व्यक्ति की धुन है, वहारी वस्तु यह नहीं भीतरी गुण है। नत हुए बिना जो असनी घात सहती है, स्वाधीन जगत में बही जाति रहती है। बीरत्व छोड़ पर का मत चरण गहोरे, जो पड़े आन खुद ही सब आग सहोरे। दासत्व जहां है वहीं स्तब्ध जीवन है, स्वतंत्र निरंतर समर सनातन रण है। स्वतंत्र समस्या आज नहीं या कल की, जागृति तीव्र बह घड़ी घड़ी पल पल की। पहरे पर चारों ओर सतर्क लगा रे, धर धनुष बाण उद्धत दिन रात जगोरे। आंधियां नहीं जिसमें उमंग भरती हैं, छातियां जहां संगीनों से डरती हैं। शोणित के पतले जहां अश्रु बहता है, वह देश कभी स्वाधीन नहीं रहता है। पकड़ो अयाल अंधड़ पर उछल चढ़ो रे, किरीचों पर अपने तन का चाम चढ़ो मड़ो रे। जब कभी अहम पर नियति चोट देती है, कुछ चीज अहम से बड़ी जन्म लेती है। नर पर जब भी भीषण विपत्ति आती है, वह उसे और दुर्धुष बना जाती है। चोटें खाकर बिफरो कुछ अधिक तनोरे, धतको स्फुलिंग से बड़ अंगार बनोरे। धन धाम ज्ञान विज्ञान मात्र संबल है, बस एकमात्र बलिदान जाति का बल है। सिर देने में जो लोग नहीं डरते हैं, वे ही प्रभंजनों पर शासन करते हैं। जब पढ़े विपद अपनी उमंग जांचो रे, विकराल काल के फण पर चढ़ नाचो रे। है खड़े हिंस ब्रख व्याघ्र खड़ा पशुबल है, ऊंची मनुष्यता का पथ नहीं सरल है। ये हिंसक साधु पर भी ना तरस खाते हैं, कंठी माला के सहित चबा जाते हैं। जो वीर काटकर इन्हें पार जाएगा, उतरंग श्रृंग पर वही पहुंच पाएगा। जो पुरुष भूल सायक कुठार को असी को, पूजता मात्र चिंतन विचार को मसी को। सत्य का नहीं बहुमान किया करता है, केवल सपनों का ध्यान किया करता है। बस में उसके यह लोक न रह जाएगा, है हवा स्वप्न कर में बह क्यों आएगा। उपसम को ही जो जाति धर्म कहती है, साम दम विराग को श्रेष्ठ कर्म कहती है। धृति का प्रहार शांति को बर्म कहती है, अक्रोध विनय को विजय मर्म कहती है। अपमान कौन वह जिसको नहीं सहेगी, सबको असीम सबका बनदास रहेगी। यह कठिन साप सुकुमार धर्म साधन का, रण विमुख शांत जीवन के आराधन का। जातियां पावकों से बचकर चलती हैं, निर्वीर्य कल्पनाएं रचकर चलती हैं। व्रंतों पर जलते सूर्य छोड़ देती हैं, चुन चुन कर केवल चांद तोड़ लेती हैं। दो उन्हें राम तो मात्र नाम बेलेंगी, विक्रमी सरासन से ना काम बेलेंगी। नवनीत बना देती भट अवतारी को, मोहन मुरलीधर पांचजन्यधारी को। पावक को बुझा तुषार बना देती हैं, गांधी को शीतल छार बना देती हैं। है सही बना पहले पृथ्वी से जल था, पर बहुत पूर्व उससे बन चुका अनल था। जब प्रथम प्रथम हो उठा तत्व चंचल था, प्रेरणा स्रोत पर विनय नहीं थी बल था। है अनल ब्रह्म पावक तरंग जीवन है, अब समझा क्यों जाला
ज्वाला अभंग जीवन है। भव को ना अग्नि करने को छार बनी थी, करने को बस उज्ज्वल आचार बनी थी। शिव नहीं शक्ति सर्जन आधार बनी थी, जब बनी सृष्टि पहले तलवार बनी थी। जब बनी सृष्टि पहले तलवार बनी थी। वह कालकंठ सृज नहीं को ना कुमकुम रज है, सत्य ही कहा गुरु ने अकाल असी ध्वज है। स्वर में पावक यदि नहीं प्रथा बंधन है, वीरता नहीं तो सभी विनय क्रंदन है। सिर पर उसके 80 घात रक्त चंदन है, भ्रामरी उसी का करती अभिनंदन है। दानवी रक्त से भी सभी पाप धुलते हैं, ऊंची मनुष्यता के पथ भी खुलते हैं। सत्य है धर्म का परम रूप यब कुश का, अतत्य धर्म अधर्म पर परशु मात्र अंकुश है। पर जब कुठार की धार छीण होती है, स्वमेव दर्भ की श्री मलिन होती है। हो धर्म ध्येय तो भजो प्रथम बाहों को, तोलो अपना बल वीर नहीं आहों को। है दुखी मेष क्यों लहू शेर चखते हैं, नाहक इतने क्यों दांत तेज रखते हैं। पर शेर द्रवित हो दसन तोड़ क्यों लेंगे, मेषों के हित व्याग्रता छोड़ क्यों देंगे। एक ही पंथ तुम भी आगात हनो रे, मेषत्व छोड़ो मेषों तुम व्याग्र बनो रे। जो अड़े शेर उस नर से डर जाता है विदित व्याग्र को व्याग्र नहीं खाता है। सच पूछो तो अब भी सच यही वचन है, सभ्यता छीण बलवान हिस्न कानून है। व्याग्र को व्याग्र नहीं खाता है, इसको कविराज बोल रहे हैं। बहुत अच्छी बात है। एक ही पंथ अब भी जग में जीने का, अभ्यास करो छगियों रे रक्त पीने का। जब शांतिवादियों ने कपोत छोड़े थे, किसने आशा से नहीं हाथ जोड़े थे। पर हाय धर्म यह भी धोखा है छल है, उजले कबूतर में भी छिपा अनल है। पंजों में इनके धार धरी होती है, कईयों में तो बारूद भरी होती है। जो पुण्य पुण्य बक रहे उन्हें बकने दो, जैसे सदियां थक चुकी उन्हें थकने दो। पर देख चुके हम तो सब पुण्य कमाकर, सौभाग्य मान गौरव अभिमान गंवाकर। बे पिए शीत तुम आतप घाम पियो रे, बे जपे नाम तुम बनकर राम जियो रे। है जिन्हें दात उनसे अदंत कहते हैं, यानी सूरों को देख संत कहते हैं। तुम बड़ा दात क्यों नहीं पुण्य दे पाते हो, यानी तुम भी क्यों भेड़ न बन जाते हो। पर कौन शेर भेड़ों की बात सुनेगा, जिंदगी छोड़ मरने की राह चुनेगा। सुर नहीं शांति आंसू बिखेर लाएंगे, मृग नहीं युद्ध का समन शेर लाएंगे। विनय ना विनय का लगा टेर लाएंगे, लाएंगे तो वह दिन दिलेर लाएंगे। बोलती बंद होगी पशु की जब भैंसे, उतरेगी भू पर शांति छूट संशय से। वे देश शांति के सबसे शत्रु प्रबल हैं, जो बहुत बड़े होने पर भी दुर्बल हैं जिनके उदर विशाल बाहां छोटी, भोतरे दांत पर जीभ बहुत मोटी। औरों के पाले जो अलझ पलते हैं, अथवा शेरों पर लदे हुए चलते हैं। सिंहों पर अपना अतुल भार मत डालो, हाथियों स्वयं अपना तुम बोझ संभालो। यदि लदे फिर यूं ही तो पछताओगे, सब मात्र अपना तुम रह जाओगे। यह नहीं मात्र अपकीर्ति अनेक की यति है, जाने कैसे सहती है दृश्य प्रकृति है। जाने कैसे सहती है दृश्य प्रकृति है।